जहाँ एक जानिब हमने देखा कि रशिया के मशरकी इलाके कमचातका में शदीद तरीन बर्फबारी के नतीजे में निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर है, वहीं पर मंचले जो हैं वो इस बर्फबारी का मज़ा भी खूब ले रहे हैं लोग, क्योंकि जब अपने घर की खिड़की खोलते हैं तो सामने बर्फ़ ही बर्फ़ है। बर्फ़ का एक मैदान उन्हें नज़र आता है, उन्हें किसी स्कीइंग रिज़ॉर्ट जाने की ज़रूरत पेश नहीं आती। तो ऐसे मौका पर जो मंचले हैं वो इस बर्फबारी से खूब इंजॉय भी कर रहे हैं। आप इन वीडियोस में देख सकते हैं बच्चे बड़े बर्फबारी को खूब इंजॉय कर रहे हैं, जहां एक जानिब इस बर्फबारी की वजह से निज़ाम ज़िंदगी पूरी तरह तहस नहस हो चुका है, वहीं पर लोग तफरी का मौका भी ढूंढ ही लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इन वीडियोस में कि किस तरह लोग इस बर्फबारी को इंजॉय भी कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब ये एक जो तूफान है, बर्फानी तूफान, उसके नतीजे में ज़िंदगी का जो निज़ाम है वो बुरी तरह बिगड़ चुका है। ट्रैफ़िक का निज़ाम उससे मुतासर हुआ, स्कूल्स बंद हैं, दफ़ातर बंद हैं, उसके अलावा जो कारोबारी मराकज़ हैं वो बंद हैं। लोगों को खाने-पीने की अशिया तक रसाई जो है में मुश्किल पेश आ रही है। तो इस सूरत-ए-हाल में लोग एन्जॉय करने का भी मौका खूब ढूँढ लेते हैं, और आप देख सकते हैं इन वीडियोज़ में किस तरह लोग स्कीइंग कर रहे हैं, एन्जॉय कर रहे हैं बर्फ़बारी के इस मौसम को, इस तूफ़ानी मौसम को। बाज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक ये 60 सालों की बदतरीन बर्फबारी है, जबकि बाज़ रिपोर्ट्स में ये कहा जा रहा है कि ये 100 साल में पहली बार इतनी शदीद बर्फबारी हुई है। और इन वीडियोज़ को वाक़ई देखकर ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि लोगों को कितनी मुश्किलात का सामना होगा इस शदीद तूफ़ानी बर्फबारी के नतीजे में।